वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम है अक्षय। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल एबीसी इलेक्ट्रिकल ट्यूटोरियल्स। तो आज का हमारा टॉपिक है जो कॉन्ट्रैक्टर में जो चैटरिंग होती है, जो हम उसको नॉर्मली कॉन्ट्रैक्टर में जो हमिंग साउंड हमको सुनाई देता है उसको हम कॉन्ट्रैक्टर चैटरिंग बोलते हैं। और उसको हम कैसे ट्रबल शूट करें, मतलब उसको हम कैसे कम करें, वो आज हम देखना चाहते हैं। तो अगर आप कोई इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और आपको ये अगर प्रॉब्लम फेस होती है तो आप क्या करें, तो उसमें कोई कुछ स्टेप्स है वो आप फॉलो करिएगा तो आपको ये प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व हो जाएगी। तो उसके पहले आप कहीं कॉन्ट्रैक्टर के पास जाएंगे तो आप वहाँ पे जाके पहले आप कॉन्ट्रैक्टर कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल देखिएगा। कॉन्ट्रैक्टर कॉइल कितने वोल्टेज की है। नॉर्मल हमारे पास कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल 3 टाइप्स की आती है। 110 वोल्ट की आती है, 110 वोल्ट, 200, 220 वोल्ट या 440 वोल्ट। ये प्रोपोर्शन में हमारे पास कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल अवेलेबल होती है। ये सिंगल फेज सप्लाई होता है, ये 2 फेज सप्लाई। और ये हम ट्रांसफार्मर स्टेप डाउन करके हम ये 110 वोल्ट हम पाते हैं। तो नॉर्मली हमारे 220 वोल्ट ही ज़्यादातर यूज़ होती है कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल में। तो अब आप वहाँ पे जाके मल्टीमीटर के सहायता से आप कॉन्ट्रैक्टर कॉइल की कंट्रोल वोल्टेज मापिएगा। अगर आपका समझ लिया आपका कॉन्ट्रैक्टर कॉइल है 220 वोल्ट, अगर ये प्रॉपर उतना वोल्टेज नहीं देगी, समझ लीजिए 180 वोल्ट या 190 वोल्ट देगी, तो इसको प्रॉपर वोल्टेज कॉइल को न मिलने की वजह से वो क्या है, कॉइल एक मैग्नेटिक फील्ड बनाती है। उसके हिसाब उसके यूज से ही हमारा कॉन्ट्रैक्टर पिक होता है। अगर वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिलेगा तो हमारा जो कॉन्ट्रैक्टर में जो मैग्नेटिक कोर है वो बराबर मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनाएगा और हमारा कॉन्ट्रैक्टर पिक ही नहीं होगा। मतलब वो कॉन्टैक्ट मेक करेगा, ब्रेक करेगा, वही मतलब कॉन्ट्रैक्टर चालू होगा, बंद होगा, तो वो हमको हमिंग साउंड जैसा हमको सुनाई देगा। तो आप पहले प्रॉपर चेक कर लीजिएगा, 220 वोल्ट ही आना चाहिए। लगभग 215 तो आए तो ही ये हमको देखना है, तो वो भी बराबर है। तो आपको ये अगर आपको 220 वोल्ट फाउंड हुआ तो आपको उसके बाद मल्टीमीटर की सहायता से ही कॉइल कॉन्टैक्टर कॉइल की रेजिस्टेंस चेक करनी है। रेजिस्टेंस भी आपको रेजिस्टेंस के प्रोब पे रख के आपको रेजिस्टेंस मेजर करना है। अगर रेजिस्टेंस वेरिएबल है तो आपके कॉन्ट्रैक्टर की जो कॉइल है वो वीक हो गई है। मतलब क्या होता है, अगर आपके कॉन्ट्रैक्टर ज़्यादा यूज़ हो गया है, आपकी कॉइल ज़्यादा पुरानी हो गई, तो आपके जो कॉन्ट्रैक्टर की मैग्नेटिक कॉइल की जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है वो लूज़ हो जाती है। वो हमारा कॉन्ट्रैक्टर की जो कॉइल है वो बराबर मैग्नेटिक फील्ड नहीं क्रिएट कर पाती है, तो भी ये प्रॉब्लम फेस हो सकती है। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर के कॉइल का रेजिस्टेंस अगर वेरी होता है तो एक टाइम पे समझ लिया आपने प्रोब रखा और वैल्यू वेरी हो रही है। अगर समझ लीजिए अपने 230 ओहम तक आया और ये वैल्यू स्टेबल नहीं हो रही है, 230 हुआ, फिर 240 हो रही है, 245 है, मतलब ये स्टेबल नहीं होगी, तो ये समझ लीजिएगा कि आपके कॉन्ट्रैक्टर की कॉइल जो वीक हो गई, आपको उसको रिप्लेस करना है। अगर वो भी आपको प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है कि वो भी नहीं हुआ है, कि वेरिएबल भी नहीं हो रही है, वो वैल्यू फिक्स आ रही है, तो समझ लीजिएगा आपका कॉन्ट्रैक्टर कि कॉइल ओके है, वो भी प्रॉब्लम नहीं हुआ, तो आप आगे जाइएगा। तो आप कॉन्ट्रैक्टर की कॉन्टैक्ट की किट चेक करनी है। कॉन्ट्रैक्टर किट में क्या होता है, ये क्या है, मैकेनिकल ऑपरेशन है, उसके वजह से क्या होता है, ये हमारी जो कॉन्ट्रैक्टर किट है उसमें कार्बन चढ़ जाता है। कार्बन चढ़ने की वजह से क्या है, वो अपना प्रॉपर कनेक्शन नहीं होने की वजह से वहाँ पे क्या है, कनेक्शन मेक और ब्रेक होता है। तो वहाँ पे जो कार्बन होगा तो आपको कार्बन निकाल लेना है। कार्बन आपको सैंड पॉलिश पेपर से उसको साफ कर लेना है, या क्या है, जब शॉर्ट सर्किट या कोई ओवर करंट की वजह से अपने वहाँ पे वो जो कॉन्टैक्ट्स भी खराब हो जाते हैं, तो उसको आपको सैंड पेपर से बराबर उसको पॉलिश करके कंप्लीट करके फिर उसको आपको चालू करके देखना है। अगर उसके बाद भी कॉन्टैक्ट वो साफ करके भी आपका ये प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, कॉन्टैक्टर को खोल लेना है। कॉन्टैक्टर के खोलने के बाद आपको एक स्प्रिंग आएगा। स्प्रिंग के बाद वहाँ पे आपको कॉन्टैक्टर की मैग्नेटिक कोर मिलेगी, और वहाँ पे कॉन्टैक्टर की मैग्नेटिक कोर में आपको ये देखना है कि आपको दिखेगा कि वहाँ पे रस्ट चढ़ गया है, जो कॉन्टैक्टर के फेस है उस पर रस्ट चढ़ गया है, तो वो रस्ट को आपको क्लीन कर लेना है। ये कॉन्टैक्टर के कोर के फेस पे आप रस्ट जो निकाल देंगे तो आपका जो कॉन्टैक्टर है बराबर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा और हमारा कॉन्टैक्टर बराबर ऑपरेट करेगा। तो ये कुछ स्टेप्स है दोस्तों कि आपको ये 4 स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो आपका कॉन्ट्रैक्टर जो चैटरिंग है, जो हमिंग साउंड आपको सुनाई देता है, वो प्रॉब्लम आपकी कम हो जाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। थैंक यू।